हेलो गाइस, मेरा नाम है पवन और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल। तो अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करें, जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। गाइस, आज हम बात करने वाले हैं दादर से अजमेर को जाने वाली ट्रेन के बारे में। अजमेर फेस्टिवल स्पेशल एक्सप्रेस। तो आज हम बात कर लेते हैं इस ट्रेन के बारे में। तो इस ट्रेन में कोचेस की बात कर लेते हैं। तो जनरल कोच की बात कर लेते हैं प्राइस के बारे में। तो जनरल कोच का प्राइस पड़ेगा आपको 315 रुपये और स्लीपर का प्राइस पड़ेगा आपको 645 रुपये और सेकंड एसी का आपको प्राइस पड़ेगा 2305 रुपये और थर्ड एसी की प्राइस पड़ेगी आपको 1695 रुपये। और अब हम बात कर लेते हैं, ये हफ्ते में 3 दिन है। हाँ, हफ्ते में ये 3 दिन है, सोमवार, गुरुवार और शनिवार को। आइए आगे बढ़ते हैं। तो गाइस, अब हम बात कर लेते हैं रूट के बारे में। तो गाइस, ये ट्रेन सोमवार को दादर से निकलती है 3:05 पर। फिर अगला स्टेशन आता है बोरीवली 3:25 और 3:28 पर यहाँ से निकल जाते हैं। इसके यहाँ पर 3 मिनट का स्टॉप है। फिर अगला स्टेशन आता है वलसाड़ 5:24 और 5:26 पर यहाँ से निकल जाते हैं। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। फिर अगला स्टेशन आता है नवसारी 5:55 और 5:57 पर यहाँ से निकल जाते हैं। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। फिर अगला स्टेशन आता है सूरत 6:33 और 6:38 पर यहाँ से निकल जाते हैं। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। फिर अगला स्टेशन आता है भरूच जंक्शन 7:29 और 7:31 पर यहाँ से निकल जाते हैं। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। फिर अगला स्टेशन आता है वडोदरा जंक्शन 8:36 और 8:41 पर यहाँ से निकल जाते हैं। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। फिर अगला स्टेशन आता है नाडियाद जंक्शन 9:26 और 9:27 पर यहाँ से निकल जाते हैं। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है। फिर अगला स्टेशन आता है अहमदाबाद जंक्शन 10:55 और 11:15 पर यहाँ से निकल जाते हैं। इसका यहाँ पर 20 मिनट का स्टॉप है। फिर अगला स्टेशन आता है महसाणा जंक्शन 12:22 और 12:24 पर यहाँ से निकल जाते हैं। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है और तब तक ये 555 किलोमीटर की जर्नी कंप्लीट कर चुकी होती है। फिर अगला स्टेशन आता है ऊंझा 12:42 और 12:44 पर यहाँ से निकल जाते हैं। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। फिर अगला स्टेशन आता है पालनपुर जंक्शन 2:12 और 2:14 पर यहाँ से निकल जाते हैं। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। फिर अगला स्टेशन आता है आबू रोड 3 बजे और 3:10 पर यहाँ से निकल जाती है। इसका यहाँ पर 10 मिनट का स्टॉप है। फिर अगला स्टेशन आता है पिंडवारा 3:42 और 3:44 पर यहाँ से निकल जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। फिर अगला स्टेशन आता है जवाई बांध 4:13 और 4:15 पर यहाँ से निकल जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। फिर अगला स्टेशन आता है फालाना 4:29 और 4:31 पर ऐसे निकल जाती है। इसके यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। फिर अगला स्टेशन आता है रानी 4:44 और 4:46 पर ऐसे निकल, इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। फिर अगला स्टेशन आता है मारवाड़ जंक्शन 5:35 और 5:40 पर ऐसे निकल जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। फिर अगला स्टेशन आता है सोजत रोड 5:58 और 6 बजे यहाँ से निकल जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। फिर अगला स्टेशन आता है बियावर 6:50 और 6:52 पर यहाँ से निकल जाती है। इसके यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। फिर लास्ट स्टेशन आता है जो कि है अजमेर जंक्शन 8:05 पर और यहाँ जाकर के आपकी पूरी जर्नी कंप्लीट होती है। 977 किलोमीटर की जर्नी आपकी कंप्लीट हो जाती है।